हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय अनदर ब्लॉग। राम राम सभी को। आई होप सब ठीक होंगे। तो अभी मैं ड्यूटी को ऑफ करके आया हूँ और यहाँ पे एक अरकूब करके रेसिंग है। तो यहाँ पे कार रेस होती है रंबल में। आपको आज वो दिखाता हूँ मैं। आप देख सकते हो पीछे वहाँ पे अरकूब लिखा हुआ है। अभी हम जा रहे हैं वहाँ पे, तो दिखाते हैं आपको कार रेसिंग। जैसे आप देख सकते हो यहाँ पे बहुत सारी गाड़ियाँ हैं। ये बड़ी बड़ी गाड़ियाँ 4x4 है, उसी की रेसिंग होगी। ये आगे जा रहे हैं हमारे दोस्त तकमल और पीछे आ रहे हैं मिस्टर अर्जुन। भाई रास्ते में चलते चलते मिट्टी में अपने को मिट्टी में एक फल मिला। ये देखो, बॉल जैसा है ये। फाइनली हम पहुँच गए हैं जहाँ पे गाड़ियों का दंगल होगा। अभी ऐसे तो हमने पहलवानों का दंगल ही देखा है हिमाचल में, बट आज देखेंगे हम गाड़ियों का दंगल। भाई आपको दिखा रहा हूँ मैं, पब्लिक देखो आप। इतनी आपको अपने वहाँ दंगलों में नहीं मिलेगी। जो पहलवानों के मेले होते हैं ना, उतनी पब्लिक वहाँ पे भी नहीं मिलेगी। चेक करो। दोस्तों ये बहुत सही जगह है। अगर आप लोगों को भी गाड़ियों का शौक़ है या गाड़ी ड्रिफ्टिंग का चलाने का शौक़ है तो आपके लिए बड़ी अच्छी वीडियो है। और इसमें बहुत छोटे जो आपको देखते मजा आएगा, एंजॉय। तो अगर आपको है तो आप लास्ट तक वीडियो जरूर देखें। देखो अभी इन तीनों में रेस लगी हुई है, कौन सी ऊपर कौन सी। चेक करो। तो भाई आप देख सकते हो कि यहाँ पे कैसा सैलाब है गाड़ियों का। ये मेरे 3 दोस्त आज हम यहाँ पे आए हैं। आप भी देखो, एंजॉय करो। भाई अंधेरा हो गया है बट पब्लिक अभी भी कम नहीं हुई है। बस हमारा भी अभी थोड़ा सा है, उसके बाद हम निकल जाएंगे रूम के लिए। तो जाते टाइम आपको दिखाते हैं जाने के टाइम कैसा है।